तो आज ये बना रहा हूँ मैं वीडियो स्पेशल रिक्वेस्ट पे। मेरे एक भाई का कहना है कि भाई गाड़ी जर्क कर रही है, बैटरी के टर्मिनल भी साफ़ हैं, थ्रोटल बॉडी भी क्लीन करा ली है, इसके अलावा उन्होंने स्पार्क प्लग भी चेक करा लिए हैं। तो भाई जर्क आ कहाँ से रहा है? तो भाई देखो, जर्क का एक रीज़न और हो सकता है, बेसिक रीज़न है। जैसे इसके अंदर इग्निशन कॉइल है, काफ़ी के अंदर इग्निशन कॉइल होती है, काफ़ी के अंदर होती है प्लग वायर कहते हैं उसे, ठीक है ना। तो भाई हम इग्निशन कोयल भी अगर कोई भी ख़राब होगी ना, तो भाई वो भी मिस फायर कर सकती है, जिसकी वजह से जर्क का प्रॉब्लम आ सकता है। अब हम इसे कैसे चेक करेंगे? मान लो कि जैसे इसमें तो ये 4 पेच है, 4 पेच को खोल लो, और इग्निशन कोयल में 4 पेच होते हैं, और जो प्लग वायर होती है उसमें कोई पेच नहीं होता। तो इसको बेसिकली 4 पेच को खोलोगे ना, तो इसको निकाल सकते हो आप। तो जब आप गाड़ी के इंजन को स्टार्ट करोगे, स्टार्ट करने के बाद में एक एक करके आपको ना एक एक करके निकाल के चेक करनी है। जैसे ये निकाला तो गाड़ी एकदम से जर्क करने लगेगी, उसके बाद आपको इसको बंद करना है, दूसरे को चेक करना है, जर्क करने लगेगी, तीसरे चौथा ऐसे चेक करना है। तो आपको ना ये चेक करना है कि कौन सी प्लग वायर ऐसी है जिसको निकालने से इतना ज़्यादा जर्क नहीं कर रही है, बहुत माइल्ड कर रही है। अब मान लो कि इसको निकाला काफ़ी जर्क कर रही है, ठीक है, तो ये सही है। इसको निकाला बहुत जर्क कर रही है, तो ये सही है। इसको निकाला बहुत जर्क कर रही है, तो सही है। इसको निकालने के बाद अगर जर्क बिल्कुल माइल्ड सा होता है, तो मतलब इसके अंदर फॉल्ट है कि ये कम पावर दे रही है, इसलिए वो इंजन पे इतना लोड जो है नहीं पकड़ पा रहा, ठीक है। तो हमें यही चेक करना है मेजरली कि अगर हम इसको निकालते हैं तो ये पूरी पावर दे रही है, इसलिए गाड़ी ज़्यादा जर्क कर रही है इसको हटाने पर। तो अपने को यही चेक करना है कि भाई कौन सी को निकालने से ज़्यादा जर्क आ रहा है, और जिसमें सबसे कम जर्क आता है निकालने पे। मान लो मैं ये निकालता हूँ और ये निकालने पर बहुत माइल्ड जर्क आ रहा है गाड़ी में, तो ये ख़राब है, इसको चेंज कराओ जल्दी से जल्दी। इससे माइलेज का भी प्रॉब्लम आता है गाड़ी के अंदर, याद रखना। माइलेज भी आएगा, जर्क भी आएगा, इंजन पिकअप भी लो करेगा, और साथ साथ में पावर की बहुत कमी महसूस होगी। ये अगर इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगे तो भाई प्लीज़ लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर देना। हालांकि मैं ऐसे बोलते नहीं हूँ, बट देख लेना, आपकी चॉइस है।